फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। फिर से स्वागत करता हूँ एक नए वीडियो में। ये पार्ट 2 का वीडियो है, मैं आप लोग के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो लास्ट वाला वीडियो कैसा लगा आप लोग को थोड़ा बताइए। अच्छा लगा ना? हम लोग वाइल्ड वैली रिजॉर्ट गए थे, जो कि फर्स्ट पार्ट में जिप लाइन का हम लोग एक्सप्लोर भी किए थे। आप लोग को मैं ये पार्ट 1 का वीडियो में मैं दिखाया था। अभी नेक्स्ट पार्ट जो आएगा ये हमारा ये पूल पार्टी है, स्विमिंग पूल का, और रेनी डांस है और बॉनफायर है, बहुत कुछ चीज़ है हम लोग ने ये एक्सप्लोर किए थे। क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा बड़ा था, जिसके लिए मैं पार्ट पार्ट करके आप लोग के साथ मैं शेयर कर रहा हूँ। आशा करूँगा कि आप लोग को भी वीडियो पसंद आएगा और आप भी आपका लाइफ को एंजॉय कीजिए। और जो भी फैमिली लोग हैं या फिर आपका कॉलिग्स है, फ्रेंड्स है, कोई भी लोग है, शेयर आराम से शेयर कीजिए, उन लोगों के साथ टाइम स्पेंड कीजिए। और हाँ, मुझे एक कमेंट मिला था अभी ये पिछले वाला वीडियो में, जो कि जिनका नाम था NB रमन। तो उनका एक क्वेरीज था कि अगर हम लोग मतलब आप लोग अगर कोई भी बेंगलोर में स्टे कर रहे हैं, अगर वो वाइल्ड वैली रिजॉर्ट जाने के लिए रेडी हो रहे हैं, तो जो कि कनकपुरा रोड के पास में है, तो उसको जाने के लिए उसका क्या फीस है, एकोमोडेशन फीस क्या है, बुकिंग का क्या फीस है और कैसे ट्रैवल कर सकते हैं। तो ठीक है, मैं इसका डिटेल्स भी एक रेडी करके बना के दूंगा पूरा प्रॉपरली कि वाइल्ड वैली रिजॉर्ट अगर आप बुक कर रहे हैं तो उसका 3 टाइप का स्टेइंग रहता है। एक कॉटेज स्टे रहता है, एक हॉट स्टे रहता है, एक टेंट स्टे रहता है। सबका डिफरेंट वेरिएशन का प्राइसिंग आता है, जिसके साथ आपको फूडिंग का सब कुछ अटैच होकर रहता है। प्राइसिंग उसके साथ ही आ जाएगा। तो ये सब कुछ डिटेल्स मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा। तो आशा करूंगा कि ये जो फर्स्ट पार्ट आपको दिया हूँ, जो जिप लाइन हम लोग किए थे एडवेंचर का, उसका वीडियो आपको पसंद आएगा। अभी नेक्स्ट वीडियो जो मैं बोला था, इसी वीडियो में मैं कंटिन्यू करके दूंगा। उसका नेक्स्ट डे के बाद और 1-2 पार्ट आएगा जो हम लोग नेक्स्ट डे में एक्सप्लोर किए थे। तो क्योंकि वीडियो बड़ा था ना, इसके वजह से हम लोग पार्ट करके मैं पार्ट करके आप लोगों को दे रहा हूँ। तो आशा करूंगा कि आपको वीडियो पसंद में आएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। बहुत ही मजा हुआ था, बहुत ही फन हुआ था। और आप भी, आपका कोई भी टाइम फ्री मिल रहा है, एंजॉय कीजिए, जस्ट एंजॉय इट एंड लाइफ को एक्सप्लोर कीजिए। तो चैनल का नाम सोमनाथ ब्लॉग्स है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार, लाइक और शेयर कीजिए।